आज इस चुड़ैल को सुअर ना बना दिया तो मेरा नाम भी शैतान नहीं। ये बन गई इसकी नाक और मुंह तो है ही सुअर जैसा। अब इसी पे करूंगा अपनी कुंफू की प्रैक्टिस। ये ले, ये ले, ये ले, एक और ले, ये ले। देखूं तो जरा क्या हाल हुआ है फोटो का। अब अच्छी लग रही हो डार्लिंग। अरे ये फोटो के पीछे रियल चुड़ैल कहाँ से आ गई? तैयार हो जाए बेटा, मेरी बारी है। तेरे ऊपर तो मैं आंख बंद करके भी निशाना लगा सकती हूँ। तैयार हो